बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब व्यूवर्स, वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल आसिफ टेक प्रो। तो दोस्तों, अगर आपके इन्फिनिक्स किसी भी इन्फिनिक्स डिवाइस में वॉल्यूम का प्रॉब्लम आ रहा है, किसी किस्म का एरर आ रहा है, या अब आपको आवाज़ सुनाई नहीं दे रही, या वॉल्यूम के हवाले से कोई सा भी आपको प्रॉब्लम दिख रही है, तो आज ये वीडियो आपके लिए बनाई है। ठीक है, ये वीडियो उन लोगों के लिए जिनका मोबाइल में इन्फिनिक्स खास करके लेकिन बाकी डिवाइसेस पर भी ये वर्क करेगा। ठीक है, लेकिन खास करके इन्फिनिक्स मेरे पास डिवाइस है तो इस वाले से बना रहा हूँ। ठीक है, इन्फिनिक्स वालों को अगर किसी किस्म का साउंड का इशू आ रहा है तो ये वीडियो उनके लिए है। तो आप इसका कैसे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। अगर नहीं आ रही या कोई भी सभी मसला आ रहा है तो आपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग पे आने पर आपने स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर आपको साउंड दिख रहा होगा, यहाँ पर आपने जस्ट क्लिक करना है और ये जितना भी आपको वॉल्यूम है इन सब की सब को आपने फुल कर देना है। ठीक है, अब यहाँ पर फुल करने के बाद आपने ये करना है कि ये जो वाइब्रेट फॉर कॉल्स है ना, इसको भी इनेबल कर देना है। इसको इनेबल करने के बाद उसके बाद नीचे वाला ऑप्शन है इंक्रीज इनकमिंग रिंग टून, तो यहाँ पर भी आपने क्लिक कर देना है। इसको भी आपने इनेबल करने के बाद आपने नीचे डू नॉट डिस्टर्ब वाला यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद अगर ये ऑन है तो इसको आपने ऑफ कर देना है। ठीक है, अगर पहले से ही ऑफ है तो कोई मसला नहीं, वेल है। अगर नहीं ऑन, इसको ऑन करके रखा हुआ तो आपने इसको ऑफ कर देना है। ठीक है, अब ये आपकी तीनों की चारों की या पांचों लाइनें जितनी भी लाइनें होंगी वॉल्यूम की, इनको इंक्रीज करने के बाद वाइब्रेट और इंक्रीज इनकमिंग रिंग टोन, इनको भी इनेबल करने के बाद डू नॉट डिस्टर्ब को ऑफ करने के बाद आपने यहाँ से अपनी रिंग टोन को भी यहाँ पर चेक कर लेना है कि कौन सी आपने सेलेक्ट करके रखी हुई है। ठीक है, उसके बाद आपने नीचे आ जाना है, यहाँ पर चार्जिंग साउंड वाइब्रेशन इसको भी आपने इनेबल कर देना है और बाकी जो भी यहाँ से सेटिंग करनी हो यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप कह सकते हैं कि लास्ट पर देखा जाए तो साउंड इन्फ्लुएंस का भी है, यहाँ पर भी बेस्ट लोडनेस आपने इसको भी आपने इनेबल कर देना है। इसको इनेबल करने के बाद DTS साउंड को भी इनेबल कर सकते हैं, मैंने इसको ऑफ करके रखा हुआ है। ठीक है, अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि इसके बेसमेंट के वाले से इसमें फ़र्क आ जाता है। तो आपने चेक कर लेना और डिफ़ॉल्ट अलार्म वगैरह यहाँ पर आपने चेक कर लेने हैं। नोटिफिकेशन ये भी आपने वॉल्यूम चेक कर लेना, आपने सेट करके रखे हैं कि नहीं रखे। तो उसके बाद आपने जस्ट ये करना होगा कि आपने मोबाइल को रीस्टार्ट करना होगा। ठीक है, आपने वॉल्यूम को तमाम तरह के फुल करके आपने बस फ़ोन को रीस्टार्ट करना है और फिर चेक करना है कि आपका वॉल्यूम दुरुस्त हुआ है कि नहीं। अगर दुरुस्त हुआ है तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल आसिफ टेक प्रो को सब्सक्राइब कर दे। अगर इस वाले से कोई सा भी क्वेश्चन आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दे, चैनल आसिफ टेक प्रो को सब्सक्राइब कर दे और मुझे दें इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।